बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम इस टॉय का डिटेल रिव्यू देने वाले हैं जो कि दराज से ऑनलाइन ऑर्डर किया था और इट्स फ्रॉम चाइना। इसे ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमारा प्रोडक्ट कैसा निकला है और इसका डिटेल रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये इसकी शेप है क्योंकि इसके अंदर हमें 4 डिज़ाइन मिल रहे थे। इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी थी। बबल रैप यूज़ किया है और वो भी बहुत अच्छे वाला रैप है ये। चलें जी, अब इसे खोलते हैं और देखते हैं कि हमारा प्रोडक्ट कैसा निकला है। हियर इट इज़। प्रोडक्ट अच्छा है, क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा है। इसकी वायर्स भी काफ़ी अच्छी हैं, मजबूत हैं और बीट्स भी लकड़ी के हैं, प्लास्टिक नहीं है। और इसका स्टैंड भी लकड़ी का है, लेकिन बैड थिंग इज़ दैट कि इसका साइज़ बहुत छोटा है। बीड्स इजीली मूवेबल है, बेबी इसको इजीली मूव कर सकता है, काफ़ी फ्लेक्सिबल है, लेकिन इसका साइज़ अनएक्सपेक्टेडली बहुत छोटा है, बहुत छोटा है। बल्कि मैं इसको माप के दिखाऊंगी आपको। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो इसका साइज़ हार्डली 5 इंच है। प्राइस इसकी आपको स्क्रीन पे शो हो रही होगी। चीज़ अच्छी है, लेकिन 1200 में छोटा सा खिलौना ज़्यादती है वैसे। चलें, ये था जी हमारा आज का रिव्यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।